हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल एसएससी प्लैनेट के ऊपर। तो गाइस, आज ट्रिपल एससी ने पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट क्लर्क के लिए जो टाइपिंग टेस्ट होने जा रहा है 20-21-22 तारीख को, उसके लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिए हैं। गाइस, जल्दी से जाइए साइट पर और अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए। आपको तैयारी में लग जाना है, इस मौके को गंवाना नहीं है। एक बात मैं आप सभी के शेयर करना चाहूँगा, आपकी जो टाइपिंग स्पीड इन 20 दिन में जो कंस्टेंट रहने वाली है, यही आपको सिलेक्शन के आगे ले जाएगी। अगर आप चाहते हैं आपकी स्पीड कंस्टेंट हो जाए, तो आपके लिए आपको इसके लिए करना क्या है, एक तो आपको 2 या 3 तरह के कीबोर्ड पर टाइपिंग टेस्ट की तैयारी करनी है। साथ ही साथ एक बात का ध्यान रखें, अकेले बैठ के टाइपिंग टेस्ट की तैयारी ना करें। अगर आप अकेले बैठ के टाइपिंग टेस्ट की तैयारी करेंगे तो आप एग्ज़ाम हॉल में जो प्रेशर है उसको फेस नहीं कर पाएंगे। तो गाइस, इसके लिए आपको करना क्या है, आपको एक तो अलग अलग कीबोर्ड पे तैयारी करनी है। साथ ही साथ कोशिश करें कम से कम 2 बंदे मिलकर टाइपिंग टेस्ट दें, ताकि जब एक स्पीड निकले तो आपको एक कंपटीशन फील हो, और यही कंपटीशन आपको एग्ज़ाम हॉल में फील होगा। और एक बात और है गाइस, जब आप एग्ज़ाम हॉल में बैठते हैं तो वहाँ कीबोर्ड की टक टक की आवाज़ इतनी ज़्यादा हो जाती है कि आप प्रेशर में आ जाते हैं। अगर आप 20 दिन इस प्रेशर को झेल लेंगे तो उस दिन जिस दिन आप टाइपिंग टेस्ट देने जाएंगे, उस दिन आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप एग्ज़ाम हॉल में बैठे हैं, आपको लगेगा कि ये प्रेशर तो हम डेली ही फील करते थे। और गाइस, एक बात मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। गाइस, इस टॉपिक के ऊपर मैं कंस्टेंट वीडियो बनाता हूँ, और मैं एक्स एम्प्लॉय ऑफ द जुडिशल डिपार्टमेंट के नाते इस टॉपिक की पूरी जानकारी रखता हूँ। आप कभी भी इस टॉपिक से जाने कोई भी कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें, मैं इसको तुरंत रिप्लाई करूँगा। एंड अगर आप चाहते हो कि मैं स्प्रेडशीट्स के ऊपर वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ, क्योंकि इन बच्चों को स्प्रेडशीट में दिक्कत है, तो मैं इस पर वीडियो बनाऊंगा। साथ ही साथ एक बात और है, अगर आपको लगता है इस एग्ज़ाम से रिलेटेड मुझे कोई और वीडियो बनानी चाहिए तो वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में जाकर बता सकते हो। तो पर मैं एक बात बोलूँगा गाइस, मैं स्प्रेडशीट्स के ऊपर वीडियो लेकर आऊँगा, आप उसको मिस नहीं करना है। आपको मिस नहीं करोगे तो बचने के लिए करना क्या है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। गाइस, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और वीडियो को पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर करें। गाइस, अब मैं चाहता हूँ आप इस दिवाली पर जॉब के साथ भी अपनी दिवाली बनाएं। होप यू एंजॉय द वीडियो। जय हिंद।